Morning children. Today we are going to study subject English. Write the given sound of in the proper place. और ये आपको एक बॉक्स नज़र आ रहा होगा बच्चों। इसमें ये कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं जैसे सेप, चेन, चिप, शॉप, ब्रिज, डिश, बंच, चांस, शर्ट, सीफ। ओके, ये कुछ वर्ड हैं। आपको क्या करना है, ये मैम ने एक नीचे बॉक्स बना रखा है, एक तरफ CH लिखा हुआ है, एक तरफ SH। आपको क्या करना है, इसमें से जो CH साउंड वर्ड है उनको आपको सर्च करना है, फिर उनको यहाँ से इस बॉक्स से पिकअप करना है, फिर यहाँ पर आपको लिखना है। ओके, ऐसे आपको यहाँ से SS साउंड वर्ड, जो SS साउंड वर्ड है वो आपको सर्च करने हैं इस बॉक्स से, फिर उनको वहाँ से पिकअप करना है और यहाँ पर आपको SS साउंड वर्ड लिखने हैं। जैसे कि फर्स्ट जैसे कि CH, तो आपके इस लाइन में देखिए CH साउंड वर्ड क्या है, चिन, CHIN, चिन। आपको यहाँ पर चिन लिखना है। ओके, चिन। नेक्स्ट है चिप्स, आपको यहाँ चिप्स लिखना है। ओके, चिप्स। नेक्स्ट क्या है, रिच, RICH, रिच। नेक्स्ट है डिस, बंच। आपको यहाँ बंच लिखना है, BUNCH, बंच। नेक्स्ट है चांस, CHANCE, चांस। ओके, इस तरीके से आपको साउंड वर्ड CH को यहाँ लिखना है। साउंड वर्ड SH, नेक्स्ट क्या है साउंड वर्ड SH। आपको इसे मान देखिए SH साउंड वर्ड कौन कौन से हैं, शिप, SHIP, शिप, SHIP, शिप। नेक्स्ट है शॉप, SHOP, शॉप। नेक्स्ट है डिश, DISH, डिश। नेक्स्ट है शर्ट, SHIRT, शर्ट। नेक्स्ट है सीप, SHEEP, सीप। ओके, इस तरीके से आपको जो साउंड वर्ड CH और SH है उनको आप इन बॉक्स से सर्च करोगे, फिर आपको वहाँ से पिकअप करोगे यहाँ पर, और जो CH साउंड वर्ड है आपको CH साउंड वर्ड बॉक्स में लिखना है, और जो SH साउंड वर्ड है वो आपको HS साउंड वर्ड बॉक्स में लिखना है। ओके स्टूडेंट्स।